दोस्तों मलाड एरिया में टीवी रिपेयर शॉप है। नियर बाय लोकेशन आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। एलईडी टीवी रिपेयर से रिलेटेड सभी जो भी फॉल्ट है, आपके टीवी में पैनल ख़राब है, पैनल टूट गया है, रिपेयरिंग है, बैकलाइट का इशू है, कुछ भी हो आपका नियर बाय लोकेशन में सॉल्व हो जाएगा। मलाड ईस्ट गांधीनगर कुरार विलेज कटिंग नंबर 10 में शॉप है। शिवसेना शाखा नियर बाय लोकेशन है। तो जो भी भाई टीवी रिपेयर कराना चाहते हैं करा सकते हैं यहाँ से। रीजनेबल रेट है और वर्किंग वारंटी 90 डेज़ तक रहता है। जो भी आप काम कराएंगे इसका 90 डेज़ वारंटी रहेगा।